मैं इस लड़की के फोन का तारीख काट देता हूँ। बहुत फोन चलाती है दिन भर। सिक्योरिटी इधर आओ और पकड़कर इसको सबक सिखाओ। क्या रे लड़की, अब कहाँ भाग रहा है डर के मारे? अरे भाई माफ करो, मैं तो बस मजाक कर रहा था उन लड़कियों के साथ में। अरे भाई जरा इधर आओ, यहाँ बैठो मेरे पास। हाँ बोलो क्या हुआ? जरा मेरी सैंडल पकड़ो और थोड़ा सूंघो इनको। अरे मैं क्यों सूंघो तुम्हारी सैंडल, तुम खुद सूंघो। अरे क्या हुआ, तुम तो बेहोश हो गई। लगता है ये लड़की अपने बदबूदार सैंडल सुंघाकर बेहोश करके लूटना चाहती थी मुझे। अच्छा हुआ मैं बच गया। ओ तेरी ही, ये तो सेल्फी ले रहा है अपनी गर्लफ्रेंड के साथ। रुको अभी इसका फोन फेंक देता हूँ कचरे के डिब्बे में। अरे लड़की तुम ये आइसक्रीम मुझे दे दो। नहीं मैं नहीं दूंगी। अरे प्लीज मुझे दे दो। ये लो फेंक दिया। अरे ये तो वो झूठी आइसक्रीम लेकर खाने लगी। छी, ये तुमने क्या करवा दिया? छी छी।